ପିଲାମାନେ ତୁମମାନଙ୍କୁ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲ ଟୁନ୍ ଲିପି ସ୍ମାଇଲକୁ ସ୍ୱାଗତ। ଆଜି ମୁଁ ତୁମମାନଙ୍କ ପାଇଁ ନେଇ ଆସିଛି ଷଷ୍ଠ ଶ୍ରେଣୀ ଗଣିତ ବହିର ଅଭ୍ୟାସ କାର୍ଯ୍ୟ 7.1। 7.1 ଆମେ ଆଲୋଚନା କରିବା ଅନୁପାତ ବିଷୟରେ। ଅନୁପାତ କ'ଣ, ଏହା ଚିହ୍ନ କିପରି ଦିଆଯାଏ, ତା ବିଷୟରେ ଟିକେ ଧାରଣା ଦେଇଦେଉଛି। ଏହାପରେ ଆମେ ଅଭ୍ୟାସ କାର୍ଯ୍ୟ କରିବା। ଦେଖ ପିଲାମାନେ, ଆମେ ଅନୁପାତ ବାହାର କରୁଛନ୍ତି, ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟା ଥିଲେ ଆମେ ଅନୁପାତ ବାହାର କରିଦେବା। ଅନୁପାତ ଚିହ୍ନ ହେଲା ଗୋଟେ ବିନ୍ଦୁ ଦେବ, ତଳ ଗୋଟେ ବିନ୍ଦୁ, ଏଇଭଳିଆ ଅନୁପାତ ଚିହ୍ନ। ଏ ଅନୁପାତ ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟା ହେଲେ ଏହାକୁ ଆମେ ଅନୁପାତରେ ପ୍ରକାଶ କରିବା। ମନେକର ଗୋଟେ ହେଲା ଆଠ, ଗୋଟେ ହେଲା ଦୁଇ। ଏପଟେ ଆଠ ଅନୁପାତ ଦୁଇ, ଆଠ ଦୁଇ କେଉଁଠୁ ଆସିଲା, ପରେ ମୁଁ ବୁଝାଉଛି, ଆଠକୁ ଅନ୍ୟ ସଂଖ୍ୟା ମଧ୍ୟ ନେଇପାରିବା। ଅନୁପାତ କଲାବେଳେ ଅନୁପାତ ବାହାର କଲାବେଳେ ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟା ଶୂନ ହୋଇନଥିବ, ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟା ଗୋଟେ ସଂଖ୍ୟା ଶୂନ ହେଲେ ଅନୁପାତ ବାହାରିପାରିବ ନାହିଁ। ଦୁଇଟା ସଂଖ୍ୟା ମଧ୍ୟରେ ଆମେ ଅନୁପାତ ବାହାର କରନ୍ତି। ଅନୁପାତ ଅର୍ଥ ଆଉ ଗୋଟେ ଅନ୍ୟ ଅର୍ଥ କହିଲେ ହରଣ। ଆଠ ଅନୁପାତ ଯାହା, ଆଠ ବିଭକ୍ତକ ଦୁଇ ସେୟା, ତାହେଲେ ଆଠ ଅନୁପାତ ଦୁଇ ଯାହା, ଆଠ ବିଭକ୍ତକ ଦୁଇ ସେୟା, ତାହେଲେ ଭଗ୍ନାଶର ଅନ୍ୟ ରୂପ ମଧ୍ୟ ଅନ୍ୟ ଅନୁପାତ। ଭଗ୍ନାଶର ଅନ୍ୟ ରୂପ ହେଉଛି ଅନୁପାତ। ତାହେଲେ ଆମେ ଅଭ୍ୟାସ କଲେ ଅଧିକ କିଛି ଜାଣିବା। ଦେଖ ଅନୁପାତ ଯେଉଁ ଆଉ ଗୋଟେ କଥା କହିଦେଉଛି, ଅନୁପାତ ଯେଉଁ ବାହାର କରନ୍ତି, ଦୁଇଟା ସମାନ ଏକକ ହେବା ଦରକାର। ଏକକ ଅର୍ଥ ଏଠି ପିଲା ପିଲା, ଏଠି ଗ୍ରାମ ଗ୍ରାମ, ଆଉ ଏଠି ଗ୍ରାମ ଥିବ ଯଦି ଏଠି କିଲୋଗ୍ରାମ ହେଇ ଆମର ଅନୁପାତ ବାହାରି ପାରିବ ନାହିଁ। ଦୁଇଟାଙ୍କ ସମାନ ଏକକ ହେଲେ ଆମେ ଅନୁପାତ ବାହାର କରନ୍ତି। ଅଭ୍ୟାସ କଲେ ଅଧିକ ଜାଣିବା। ଏକ ନମ୍ବର ଯେଉଁ ଏକ ନମ୍ବର ରହିଛି, ଲେଖିଥିଲେ 600 ଗ୍ରାମ ଦୁଇ ଆଉ ଆମର 20 ଗ୍ରାମ, ତାର ଅନୁପାତ କେତେ ହେବ, ଆମର 600 ଅନୁପାତ ଦେଇଦେବା। ଯେହେତୁ ଗ୍ରାମ ଅଛି, ଗ୍ରାମ ଅଛି, ଏକକ ସମାନ ଅଛି, ଆଉ କିଛି ଅସୁବିଧା ନାହିଁ, ଦେଇଦେବା 20। ଏହାକୁ ଚାହିଁଲେ ଛୋଟ ମଧ୍ୟ କରିହେବ। ଦେଖ ଛଅଶହ ଅନୁପାତ 20 ଯାହା, 600 ବିଭକ୍ତକ 20 ସେ ଆମେ କହିଦେଇଛି, କଟିଯିବ। ଦୁଇରେ କଟିଲେ 2 × 2 ଆର 30, ତାହେଲେ 30 ବିଭକ୍ତକ 1 ହେଲା, ବା 30 ଅନୁପାତ 1। 600 ଅନୁପାତ 20 ଯାହା, 30 ଅନୁପାତ 1 ସେୟା। ଖ ନମ୍ବର ରହିଛି 500 ଗ୍ରାମ ଆଉ 2 କିଗ୍ରା ବା କିଲୋଗ୍ରାମ। ଦେଖ ଏଠି ଏକକ ସମାନ ରହିଲା କି ନା, ଏହାକୁ ତମେ ଆମେ ପ୍ରଥମେ କ'ଣ କରିବା ନା ସମାନ ଏକକରେ ପ୍ରକାଶ କରିବା। 500 ଗ୍ରାମ ଅଛି, ଆଉ କିଛି ବଦଳେଇବା ନାହିଁ। 2 କିଗ୍ରା ଯେ କେତେ ଗ୍ରାମ, 1 କିଲୋଗ୍ରାମ 1000 ଗ୍ରାମ, 2 କିଲୋଗ୍ରାମ ଯେ 2000 ଗ୍ରାମ, ସମାନ ଦେଇଦେବା ଏବେ, ସମାନ 500 ଅନୁପାତ 2000। ଏହାକୁ ଯଦି ଆମେ ଛୋଟ କରିପାରିବା କେତେ ହେଇପାରିବ, 500 ବିଭକ୍ତକ 2000 କଟେଇଦେଲେ ପାଇବା ଆମେ, 500 କଟିଛ, 500 × 1 = 4। ଗନର ହେଇଛି 25 ପଇସା 1 ଟଙ୍କା, ଏକକ ରହିଲା କି ସମାନ, ଏଠି ପଇସା ଅଛି, ଟଙ୍କା ଅଛି, ଯାହା ହେଲେ ଗୋଟେ ବଦଳିବାକୁ ପଡ଼ିବ, କେଉଁଟାକୁ ଟଙ୍କାକୁ ପଇସା କରିବା ପାଇଁ ସୁବିଧା ହେବ। ପଚିଶ ପଇସା ଅଛି, 1 ଟଙ୍କା ଅଛି, କେତେ ପଇସା ନା 100 ପଇସା। ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଅନୁପାତ କରିବା 25 ଅନୁପାତ 100 ବା 25 ବିଭକ୍ତକ 100, ଆଉ କଟେଇଦେଲେ ପାଇବା ଆମେ 1 ଅନୁପାତ 4। ଘନରେ ଯେ 20 ମିନିଟ୍, ଏଠି 5 ଘଣ୍ଟା, ଦେଖ ଏକକ ସମାନ ରହିଲା, ମିନିଟ୍କୁ ଏଠି ଘଣ୍ଟା, ପ୍ରଥମେ କ'ଣ କରିବା, ଘଣ୍ଟାକୁ କେତେ ମିନିଟ୍ କରିଦେବା, 1 ଘଣ୍ଟା ଯେ 60 ମିନିଟ୍, 5 ଘଣ୍ଟା ଯେ 530, କେତେ ମିନିଟ୍ ହେଇଗଲା ଆମର, 300 ମିନିଟ୍। ଦେନ୍ ତାହେଲେ 20 ଅନୁପାତ 300, ଏହାକୁ ଯଦି ଆମେ ଛୋଟ କରିପାରିବା କ'ଣ କରିପାରିବା, 20ରେ କଟିଯିବା, 20 ଅନୁପାତ 300 ଯାହା, 20 ବିଭକ୍ତକ 300 ସେ ଆମେ କହିଛେ, ଅନୁପାତ ଅନ୍ୟ ରୂପ ଭଗ୍ନାଶ, ଭଗ୍ନାଶର ଅନୁପାତ ଅନ୍ୟ ରୂପ ହେଉଛି ଅନୁପାତ, କଟିଯିବ ହେଲା 2 × 2 = 15, ତାହେଲେ 2 ଅନୁପାତ 15, ସରି 2 କଟିଗଲା ବା 1 ଅନୁପାତ 15। ଏଠି କ'ଣ କରିବା ଆମେ, ସମାନ 1 ଅନୁପାତ 15, ଏଠି କଟିଯାଇଛି ନା। 15 ମିଟର 90 ମିଟର, ଏଠି ମିଟର ଅଛି, ଏଠି ସେଣ୍ଟିମିଟର ଅଛି, 90 ସେଣ୍ଟିମିଟରରୁ କ'ଣ କରିବା, ପ୍ରଥମେ ଏରା ମିଟରକୁ ସେଣ୍ଟିମିଟର କରିପାରିବା। 15 ମିଟର 1 ମିଟର ଯେ 100 ମିଟର, 15 ମିଟର ଯେ ହେଲା ଆମର 1500 ସେଣ୍ଟିମିଟର ଓ 90 ସେଣ୍ଟିମିଟର ସମାନ 1500। ପ୍ରଥମଟା ଫାଷ୍ଟ ରହିବ, ଏଇଟା ପ୍ରଥମେ ରହିବ 1500 ଅନୁପାତ 90। ଏହାକୁ ଯଦି ଆମେ ଛୋଟ କରିପାରିବା, 1500 ବିଭକ୍ତକ 90, ଶୂନକୁ ଶୂନ କଟିଯିବ, ଏଇଟା 3 କଟିଯାଉଛି,
तीन तीन नौ तीन पंच पचास पचास विभक्त का तीन जा पचास अनुपात तीन सरगला आम वन नंबर एक नंबर सरगला दुई नंबर जो दुई नंबर रही गोटे श्रेणी बालक संख्या चालीस बालिका संख्या पचीस लेक बालक बालिका संख्या अनुपात के प्रथम रही बालक बालक के चालीस तपर अनुपात बालिका दे पचीस एक कटे दे पार छोट कर पार पाँच कटे पांच दस टाँच चालीस पाँच पंचा पचीस आठ अनुपात पाँच खन रही बालिका और बालक संख्या अनुपात बालक बालिका दे प्रथम प्रथम बालिका बालिका प्रथम पचीस मैंने पचीस लिखा जहाँ दे बालिका प्रथम से लिखिद बालक है चालीस छाला के कटिज यदि पचीस अनुपात चालीस कटिद पाँच अनुपात आठ ग नंबर बालक संख्या समुदाय पिला संख्या अनुपात बालक संख्या के चालीस अनुपात कह समुदाय पिला के चालीस ये पचीस टोटल के पंसठ चालीस अनुपात पंसठ बुझ पाले चालीस पंसठ कौट पाइल टोटाल पिला बालक है चालीस बालिका है पचीस टोटाल पिला पंसठ या को जब छोट कर पार आम कटिज पाँच कटिज आठ अनुपात तेर घ नंबर घन अच्छे आउ पंदर जन बालक से नाम लिखा है देख बालक थी के चालीस आ पंदर मिसले के चालीस युक्त पंदर के रोज पंचावन चालीस युक्त पंदर समान है पंचावन किए से आम रही बालक से पचार पंद्रह जन बालक नाम लिखला बालक और बालिका संख्या बालक रोज प्रथम पंचावन अनुपात बालिका है पचीस पंचावन पाइले बुझिपाल तब आ पंद्रह ना लिखी ना कटे छोट करदे आम पाँच कटिज पाँच एगार अनुपात पाँच एगार अनुपात पाँच हो तीन रही गोटे विद्यालय शिक्षक संख्या अठाईस छात्र संख्या एगार शह छस्तरी एक हजार एक सौ छस्तरी विद्यालय शिक्षक छात्र संख्यार अनुपात केते तीन नंबर लेख गोटे विद्यालय शिक्षक संख्या समान अठाईस छात्र संख्या समान एक हजार एक सौ छस्तरी आम अनुपात दरकार किमी ना शिक्षक संख्या छात्र संख्या अनुपात कह अनुपात जहाँ भग्ना से शिक्षक संख्या विभक्त शिक्षक संख्या के अठाईस शिक्षक संख्या छात्र संख्या अठाईस विभक्त एक हजार एक सौ छस्तरी या को आम कटे पार अठाईस कटिबा अठाईस के अठाईस अठाईस चो अठाई कटिज रफ रे कटिले एक विभक्त बयालीस एक विभक्त बयालीस जहाँ आमर एक अनुपात बयालीस एक विभक्त बयालीस एक अनुपात बयालीस आम अते प्रश्न था विद्यालय शिक्षक छात्र संख्या अनुपात विद्यालय शिक्षक और छात्र संख्यार अनुपात समान एक अनुपात बयालीस तीन वर्ष चार नंबर चार नंबर रही हरि पांच घंटे सत किलोमीटर बाट जाए पांच घंटे सतर किलोमीटर राम तीन घंटे चौतीस किलोमीटर जाए तेज घंटार प्रति बेगर अनुपात के घंटा प्रति प्रथम बाहर करा पांच घंटे सतर किलोमीटर गले घंटा कत किलोमीटर जीव ना सतर विभक्त पाँच ये तीन घंटे चौतीस गले घंटा के चौतीस विभक्त तीन तार अनुपात बाहर करवा टी देख भग्नाश रोच किमित अनुपात बाहर कर भल भाव लक्ष्य कर देख एक हरि पांच घंटे सतर किलोमीटर बाट जाए एक घंटे हरि एक घंटा एक घंटा यहाँ कमा दे एक घंटे जीव सामान सतर विभक्त पाँच ये लिखिदेले हरि हरि एक घंटे जीव सामान सतर विभक्त पाँच पुणी प्रश्न रोच राम
तीन घंटे जाए समान के 34 किलोमीटर। राम एक घंटे जीव समान ये कमा दे दूच 34 विभक्त तीन ये कटिव ना भग्ना सेमती रहा वर्तमान अनुपात समान हरि ओ रामक मध्यरे घंटा प्रति बेगर अनुपात खाली लिख दूच अनुपात अनुपात घंटा प्रति बेगर अनुपात समान लिखा ना प्रथम हरि हरि घंटा प्रति बेग विभक्त राम घंटा प्रति बेग देख राम घंटा प्रति के जामर 17 विभक्त 5 यहाँ 17 विभक्त 5 पुणी विभक्त ये जो विभक्त ए विभक्त चिन्ह दबा 34 विभक्त 3 17 विभक्त 5 मैं हरि घंटा प्रतिपेग ये आम हरण कर विभक्त पड़ो राम घंटा प्रतिपेग है 34 विभक्त 3 देख ए कौन कर विभक्त रहा आम कौन करते ये तल भग्नाशा उल्टिकी गुणन हो बुझना ये तल भग्नाशा रहा ये गुणन होल्टि देख 17 विभक्त ये जो 5 स्थिर र गुणन हो भग्नाश शिखी पूर्व जानते गुणन होल्टि तीन विभक्त 34 बर्तन कटेबा देखिया 17 के कटिज 17 दुनि 34 तीन तीन कटे ना लब को लब गुण हर घर गुण दबा तीन विभक्त 10 के पाइल तीन विभक्त दस जै तीन अनुपात 10 से आम पढ़ते देख भग्नाश हरण कला बेले कौन करती ना गुणन करके तल भग्नाश को उल्टे दिखती आम गुणन करदे तल भग्नाश उल्टे 34 भक्त तीन दिला तीन भक्त 34 कर दे बर्तन कटाकटे करदे कटेदे लब को आहर आ लब को आहर कटु नहीं खाली ये लब को आहर कटिला तीन भक्त 10 बा तीन भक्त 10 बुझिपाल अतेप अतेप देदेव और हरि और रामर घंटा प्रति बेग सामान तीन अनुपात 10 बुझेगा। 4 नंबर सर 5 नंबर रही राम श्याम घंटा प्रति बेगर अनुपात 3:5 राम तीन 3:5 जहाँ राम तीन गुण श्याम 5 गुण राम 5 घंटे 22 पूर्ण एक भूत 2 किलोमीटर जाए श्याम घंटा प्रति बेग केते जदि ये तीन गुण ये 5 गुण राम 5 घंटा जाऊँ 22 पूर्ण एक भूत 2 किलोमीटर देख पे भल बुझ देख राम श्यामर घंटार प्रति बेग तीन तीन पाँच अर्थ रामर तीन गुण है श्यामर 5 गुण यहाँ रहा राम 5 घंटा जाऊँ 22 पूर्ण एक भूत 2 राम जी 5 घंटा जाऊँ 22 पूर्ण एक एक घंटा के जो एक घंटाटा पाइल है तीन गुण बुझना एक घंटा जाओ तीन गुण के 5 गुण के बुझे दौर लिखिकी आधिक बुझ देख देख राम और श्यामर घंटा प्रति बेग अनुपात 3:5 लिखिदेव अर्थात रामर केते गुण रामर तीन गुण घंटा प्रति बेग तो लिखि पारने तीन गुण एवं श्याम घंटा प्रति बेग पांच गुण प्रश्न रोज राम एक घंटे जाए एक सॉरी राम पांच घंटा जाऊँ पांच घंटे जाए सामान 22 पूर्ण एक भक्त 2 किलोमीटर यदि 5 घंटा जाऊँ 22 पूर्ण एक 2 किलोमीटर राम एक घंटे जीव सामान कौन होरण हो 5 घंटा 22 पूर्ण एक 2 एक घंटा जीव 22 पूर्ण एक भक्त 2 हरा हो हरा तो विभक्त जहाँ कले चल विभक्त 5 बा हरण 5 जहाँ कर चल था देन यटा आम कौन करदे बर्तमान आम मिश्र अच्छे अप्रकृत करदे 22 दुनिया 44 एक 45 विभक्त 2
ता विभक्त क पाँच रहिला देख आ तले केते अछि एक अछि बा पैंतालीस विभक्त क दुई उल्टी जो एक विभक्त क पाँच बर्तमान कटि पाँच नौ कटिज ना पाँच पैंतालीस नौ नौ विभक्त क दुई कत नौ विभक्त क दुई किलोमीटर एटा कि बुझीपाल ना ये कौन कले विभक्त कले बा तुम चाहे था जो ये करना रुझा गोटे कर बैस पुनः एक तो दुई हरण पाँच करते आम कौन कर हरण पाँच बैस पुनः एक दुई हरण पाँच जहाँ बैस पुनः दुई विभक्त पाँच आम कले अप्रकृत करदे मिश्र को हरण थे गुणन करदे तो उल्टी जाए उल्टी जाए अर्थ तो एक अच्छी पाँच विभक्त एक विभक्त पाँच एमती करदेली एमती कले भी चलो राम जा एक घंटा नौ विभक्त दुई रामर के गुण ना तीन गुण देखते राम के गुण राम हूँ तीन गुण तीन गुण को नव्यक्त दुई कह तीन गुण को तीन गुण को नव्यक्त दुई किलोमीटर एक गुण को सामान आम एक गुण को दरकार सब नव्यक्त दुई हरण तीन नव्यक्त दुई हरण गुण नहीं उल्टी जाए एक विभक्त तीन आ तर कि ना तो एक अच्छे तीन ए बर्तन कटिज तीन तीन कटिगला तीन विभक्त दुई तीन विभक्त दुई जाए तीन अनुपात दुई से आम एति रहा यहाँ पांच गुण को तीन गुण को नौ विभक्त दुई एक गुण पाईगले पांच गुण को से तीन विभक्त दुई पांच गुण से आमर आम जो एक गुण को पाईगले तीन विभक्त दुई किलोमीटर तेल पांच गुण कौन हम एक गुण को तीन पांच गुण पाँच गुण है जो तीन विभक्त दुई किलोमीटर और गुण न पाँच किलोमीटर लेखने पास लिखा कटे पाँच लबक लब गुण घर घर गुण दबा के पंदर विभक्त दुई किलोमीटर तेज पांच गुण को पंदर विभक्त दुई पंदर विभक्त दुई आम अप्रकृत भग्नाश अच्छी यहाँ आम मिश्र भग्नाश परिणत कर मिश्र भग्नाश कमर दुई पर सात पूर्ण एक भक्त दुई किलोमीटर मोर प्रश्न रही श्यामर घंटा प्रति के बेग श्यामर घंटा प्रति बेग है आम अते श्यामर घंटा प्रति बेग सात सात पूर्ण एक भक्त दुई किलोमीटर बुझिपाल बर्तमान जामर छ नंबर रही सकिला गोटे सप्ताह रे एक हजार टका व्यय करे व्यय अर्थ खर्च करे गोटे सप्ताह केते दिन सात दिन सात दिन रे एक हजार टका व्यय करे प्रत्येक दिन दुई सौ षोह टका आय करे आय अर्थ माने रोजगार करे दिन को रोजगार करे दुई सौ षोह टका सप्ताह को खर्च करे एक हजार आठ टका सप्ताह को खर्च करे गोटे दिन के खर्च कले जना पड़े व्यय जहाँ खर्च से प्रथम भाग में गोटे दिन व्यय के तार प्रश्न रही दैनिक आय व्यय अनुपात के आम आय तो ये टाँह व्ययटा बाहर करें सात दिन हजार आठ टाँह हुए एक दिन में व्यय बाहर कला अनुपात करवाई कर देख छ नंबर देदेव सकिला एक सप्ताह बा सात दिन एक सप्ताह सात सात दिन में व्यय कर सामान एक हजार आठ टाँह एक दिन में गोटे दिन व्यय कर एक दिन में व्यय करे सामान व्यय अर्थ खर्च खर्च कर सात दिन हजार आठ हुए एक दिन में कैसे हम एक हजार आठ हरण सात विभक्त सात जहाँ कले चल एक हजार आठ सात में हरले पाइबा रफ हरदबा सात के सात आर तीन अठाईस सात सात के सात पाइबा एक सौ चौरालीस टंका रफ हरदब पाइब एक सौ चौरालीस टंका देख हरद ना देख एक हजार आठ रे सात सात के सात पहले तीन ओल्ला तीन सात चौ अठाईस पहले दुई अठाईस आठ ओल्ला सात चौ अठाईस शह चौरालीस टंका पाइल आम शहे चौरालीस टंका तेल आमर एक दिन में व्यय हूँ शहे चौरालीस टंका एक दिन आय हूँ आमर एक दिन रही एक दिन आय सामान दुईश षोल टा प्रश्न अनुपात
अनुपात समान अनुपात बाहर करवा सकिलार दैनिक आय विभक्त सकिलार दैनिक व्यय ताल आय आम रोज के 216 टंका व्यय बाहर कले 144 टंका एहाकु जदि आमे छोट करिपरिबा एकेकरे कटेदेबा 72 कटे 72 दुने 144 72 3 216 3 विभक्त 2 बा 3 अनुपात 2 अते सकिलार दैनिक आय मान आय प्रथम आय लिख जेहेतु जहाँ लिखा है सी व्यय कला मैंने लिखिदेला मैंने आगे व्यय लिख दुई लिख आय ओ व्ययर अनुपात 3 अनुपात 2 चनर कंप्लीट या सहित 7.1 समस्त प्रश्न सरीगला भिडियो के पहले मत भल लगे लाइक कर सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब कर अन्य वीडियो पाई मत निश्चय कमेंट कर जनइब रोचे जय जगन्नाथ।